नमस्कार दोस्तों, वेदांत मेडिसिन में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं ग्रीनकिंटस एल सिरप के बारे में, जो कि 60 ml की बोतल में आती है और इसमें लेवोक्लोरोपेरास्टाइन 35.4 mg दिया गया है और हाइड्रोक्लोराइड 20 mg दिया गया है। और चलिए इसके बारे में बात करते हैं और इसको ओपन करके देखते हैं कैसा पैकिंग है। इस टाइप का पैकिंग मिलेगा और ये 10 ml का ढक्कन है, इसी से पीना है। चलिए इसको साइड में रखते हैं और आगे बताते हैं। ग्रीनकिंटस एल सिरप यह मुख्य रूप से सूखी खांसी के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। खांसी एक सजग क्रिया है जो गले में किसी भी बाहरी अड़चन या बलगम को साफ करने में मदद करती है। सूखी खांसी से तात्पर्य खांसी से है जिसमें खांसी के साथ बलगम या स्राव नहीं होता है। खांसी के सबसे आम कारण सर्दी, फ्लू, अस्थमा, वातस्फीति और COPD है। ग्रीनकिंटस एल और सिरप में लेवोक्लोरोपेरास्टाइन हाइड्रोक्लोराइड होता है। एक कप सस्पेंशन या मस्तिष्क में मौजूद खांसी रिसेप्टर को अवरुद्ध करके काम करता है, जो खांसी का कारण माना जाता है। पुरानी खांसी या सूखी खांसी या धूम्रपान से होने वाले खांसी का इलाज नहीं करता है। इस सिरप में एक एंटी ट्यूसिव नॉन ओपिओइड है जो खांसी की गंभीरता और आवृत्ति को कम करने में महत्वपूर्ण रूप से मदद करता है। यह मुख्य रूप से सूखी खांसी के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। ग्रीनकिंटस एल और सस्पेंशन में लेवोक्लोरोपेरास्टाइन हाइड्रोक्लोराइड होता है। एक कप सस्पेंशन या मस्तिष्क में मौजूद खांसी रिसेप्टर को अवरुद्ध करके काम करता है, जो खांसी का कारण माना जाता है। और इसके डोज के बारे में बात करते हैं। यह सिरप सिर्फ एडल्ट के लिए है। दिन में यह सिरप 3 टाइम ले सकते हैं, 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर में और 10 ml शाम में। यदि यह सिरप लेने से कोई भी तरह का दिक्कत हो तो कृपया अपने डॉक्टर से जाके मिलें। और इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो मुंह का सूखापन होना, चक्कर आ सकता है, सिर दर्द हो सकता है, दिल की धड़कनें बढ़ सकती है, भूख कम लग सकती है, नींद आ सकता है, थकान आ सकता है, चेहरे पर या बाहों पे लाल लाल धब्बे या फुंसियाँ हो सकती है। यदि ये सब लक्षण दिखे तो कृपया अपने डॉक्टर से जाके संपर्क करें। ओके, धन्यवाद। वीडियो यदि अच्छा लगे तो दोस्तों लाइक और सब्सक्राइब करके जाइए।